ही हंस देले रिंकिया के पापा, रिंकिया के पापा मुझसे नू कहवें, क्या कहवें, तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त। बिना पूछे ही घुसेगा, कैसे भैया छाती पे ही चढ़ेगा। प्राइवेसी नॉर्म की भी कोई चीज है नो है तुम्हारी डिक्शनरी में? फिर भी भैया परमिशन तो लेके आना है ना यार। अरे भैया रे, अरे मेरा लोटा, अरे दोन तो देते। ओम मंगलम भगवान जल्दी डालो ना मनमाना। पंडित जी बस करो यार, हो गया यार, चलो ना। आयतनो रे अग्रह वित्रो हम सुस्तनस्तारिक्षोरिष्टने कृष्णो बृहस्पतिर्विहार सुहम जा रहा सुहम जावान तह निमातरः सुहम जावान विदिते कुजमयः अग्निर्जहिवामनवः। उठा ले जाऊंगा तुझे मैं टोली में देख। अरे भैया क्या हुआ? अरे बजने दे, मजा आ रहा है। दिलबर भाई, इतनी इज्जत से उठाने की क्या जरूरत थी? प्यार से बुला लेते, हम तो वैसे ही आ जाते। नाम क्या है किसका? तेरा? किसका? अबे तेरा। महाराज को थोड़ा कम सुनता दिखा। किसका? तेरा नाम क्या है? मेरा नाम ही किसका है? घर पे क्या बुलाते हैं तुझे? किसको? तेरे को। किसको? तुमको घर पे कहाँ बुलाते हैं? थैंक यू। माय प्लेजर। मुझे घर पर ही किसको बुलाते हैं? अरे यार, क्या लगा रखा है इसने? किसका किसको, उसकी उसका। मेरे मम्मी पापा पे मत जाना। मेरी मम्मी उसकी, मेरे पापा उसका। अरे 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 शांत हो जा, शांत हो जा, शांत हो जा। देखिए देखिए देखिए, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया, हम क्लियर कर देते हैं। देखिए, इसका नाम किसका, घर का नाम किसको, पापा
उसके मम्मी उसकी, अब आप समझे इसको? बहन को क्या किया? अरे बहन को मारे, अब आप समझे इनको? बुआ का अरे भाई तो, अरे तू रुक जा यार, रुक जा। हम तीनों को बाद में देख लेना, पहले इस कंफ्यूजन को गोली मार दो। क्लियर कर दिए, क्लियर कर दिए। इसका उसकी किसका क्या योगा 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 कर रहे हैं। भैया को दमा है। भैया आप इतनी टेंशन काहे लेते हैं? टेंशन लेंगे बीपी बढ़ जाएगा, बीपी बढ़ जाएगा दिमाग की नस फट जाएगी, दिमाग की नस फट जाएगी तो मर जाएंगे, और मर जाएंगे तो फिर भाभी का ख्याल कौन रखेगा? थैंक यू। माय प्लेजर। ये किसको किसका के अलावा कुछ बुलाते तेरे यार दोस्त तुझे? यार दोस्त तो मुझे जानू जानू भैया बुलाते हैं। तो पहले क्यों नहीं बताया ये तूने? तो पहले हम फ्रैंक कहाँ हुए थे गुरुजी, अब हो गए ना, गले मिलो, आ जाओ आ जाओ। बंदूक, ओए ओए। तेरा नाम क्या है? हमारा नाम पैरट, पैरट भाई। सारा चिड़िया घर तू ऐसे ही चक के ले आया पिंकी? पिंकी ये कैसा नाम है? तुम्हारा नाम बहुत अच्छा है। किसका किसको गुटका ठूकेंगे, बह जाओगे चारों के चारों। मैं गल कर रहे ना पिंकी। नंबर से चलो। तूने अगर बोला तेरा नाम कबूतर है, मैं उड़ा दूंगा। मग्गू मग्गू। 2 बार मग्गू? 1 बार मग्गू। सबकी माथे पे हमारी छाती पे भेदभाव क्यों? क्या नाम क्या है तेरा? शरीर को देख के क्या लगता है? हमको तो टाइफाइड लगता है। हॉस्पिटल तो चक के ले आए नु। बहादुर सिंह बलवान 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 नाम है हमारा। पिंकी जा पेन और पेपर लेके आ जा। पेन पेपर? पर दिलबर भाई हमने किया क्या है यार, हमें काहे को ढाला है, हुआ क्या भाई? आज सुबह जब मैं उठा, आओ आओ आओ। हमको बुलाई का सिमरन? नहीं पिंकी, भैया कहाँ हैं? वो उधर योगा कर रहे हैं। कागज पड़ा। जाओ भैया गाड़ी निकालो, जाओ जाओ। पिंकी, हमने दुनिया भर के घरों में प्रेम पत्र फेंके हैं। ये कौन है जो हमारे घर में प्रेम पत्र फेंक के गया है? शहर में जितने भी ये इशकबाज है ना, उठा लो उनको, हमें छोड़ के। चलो। लिखो आई लव यू। क्यों लिखे? ना काहे को लिखे? ज्यादा फ्रैंक होने की जरूरत ना है। मैं तो जी आई लव यू टू भी लिख दूंगा। कैसी बात कर दी। नकल काहे कर रहे हो? वो आई लव यू का स्पेलिंग क्या होता है नहीं पता तो छाप रहे थे।
तू क्यों लिख रहा? मेरे तो हाथ ही नहीं है। आगे हाथ आगे हाथ। देखो कैसे। सर एक्स्ट्रा सीट चाहिए एक। एक्स्ट्रा सीट चाहिए, लाओ तुम भी लाओ, बहुत देर हो गई। अरे अभी टाइम, हम तो लिख भी नहीं पाए अभी अरे तक। पेपर नहीं है पेपर। चेक कर। अरे ये क्या हो गया, आप भैया मार डालेंगे। भैया किसी की हैंडराइटिंग नहीं मिली। हम तो कहते हैं इन लोगों को छोड़ दो, नहीं तो पुलिस का चक्कर हो जाएगा। वैसे भी आप पे इतनी केसेस पेंडिंग पड़े हैं। बहुत खुशकिस्मत हो तुम लोग जो किसी की हैंडराइटिंग मैच नहीं हुई। पर एक मौका है तुम लोगों के पास, ये पता लगाओ कि किसने ये लेटर लिखा है, और अगर पता लगा लिया तो 1 लाख रुपए नकद इनाम दूंगा। खा के जाओगे क्या चीज? ये? नहीं तो निकलो। मेरी एडिटिंग अच्छी ना हुई, घर जाकर कर लूं। नजर रखना चारों पर। भाई दिलबर ना बहुत स्ट्रॉन्ग आदमी है, तो हमें उसके चंगुल से बाहर निकलने के लिए ना कुछ सोचना पड़ेगा। अरे मैं बता ही दे रहा हूँ यार तुम्हें, इस मग्गू नाम के ने डाला है लेटर, हमसे पूछो। भाई मैं न डालता लेटर वेटर, मैं डालता हूँ सीधी बरमाला। और तुम्हारे 1 लाख के चक्करों में ना और लालच में मुझे नहीं पड़ना। ओए लालची किसको बोला? मैं तुम लोगों की तरह ना हूँ कि शॉर्ट टर्म में विश्वास रखूं। तुम्हारा भाई सीधा लॉन्ग टर्म में विश्वास रखता है। ये देख, इसे कहते हैं ग्रो ऐप, और जब से मैंने ग्रो ऐप पे पैसा इन्वेस्ट किया है ना, मेरे पैसे ग्रो हो गए हैं। जैसा नाम वैसा काम। अरे पागल, इन्वेस्टमेंट ही करनी थी तो मुझे बता देता ना, मेरे अंकल एजेंट हैं। भाई तेरे अंकल कमीशन भी तो लेंगे, लेकिन ये ऐप है कमीशन फ्री विद हायर रिटर्न्स। पर मेरे अंकल तेरे को 2-3 महीने में इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट भी तो देंगे। अरे भाई मैं क्या करूंगा 2-3 महीने बाद लेके? मैं इस मोबाइल से हर 1 मिनट में निकाल लेता हूँ, 1 मिनट में इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट आ जाती है। कैसी बात कर रहा है भाई ये तो बढ़िया है यार, पर हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं यार। भाई? इस एप्लीकेशन की यही तो खासियत है, मात्र 500 रुपये। 500 रुपये में SIP करो, इन्वेस्ट करो ना, पैसा ब्लॉक होगा जब चाहे जब विड्रॉल करो। हाँ, घुमाने की कोशिश मत करो। और जानू, हमको तो पूरा शक तुम पर है। हमें तुम पर शक है। हम पे शक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है? आई एम अ वन वुमन मैन, ठीक है? हम सिर्फ टीना से प्यार करते हैं। परसों मीना थी। हम कह रहे थे कि आई एम अ वन वुमन मैन फॉर 1 वीक, ठीक है? अरे यार मैं तुम्हें बता रहा हूँ, मुझे बलवान पे भी। बलवान कहाँ गया? बलवान अरे कहाँ लटक रहा इधर है बलवान? वो भाई हवा चल रही है ना, तो कहीं उड़ ना जाऊं। और रही बात लड़की की, मैंने कोई लेटर वेटर नहीं फेंके। आई लव ओनली जिम गर्ल्स। भाई हम सब है ना है कुछ भी काम धाम, और लड़कियों के मामले में हम सब बदनाम। मुझे ना चाहिए 1 लाख रुपया, मैं तो जा रहा हूँ घर। कुछ भी हो, 1 लाख रुपए तो मैं ही लेके रहूंगा।
जाने कहाँ गाड़ी ठुके, पंचर हो तो पहिया झुके, अरे जाने कहाँ गाड़ी ठुके, पंचर हो तो पहिया रुके, कहाँ कहाँ भटके भला, भटक मिले तो के जरा। अरे नारा जानू पैरट जो कहाँ उड़ता फिर रहा है, गलियों गलियां ये यहाँ पे क्या कर रहा है? अरे ढूंढ रहा है खोई हुई। अरे बाप रे, ये तो सच में जानू है। कहाँ चल दी सवारी? अरे जी तूने बताया था ना ग्रो ऐप के बारे में, उसी पे इन्वेस्ट करने में लगा हुआ था। नजर है मेरी तुम पे। ओ मेरे पार्टनर जानू? नहीं, जानू नहीं होगा। और बटन खो गए। बेटे पिंकी, सुबह को दिलबर, सांझ को सिमरन को घुमावे, घर का बेदी लंका ढावे। बलवान, तुझे पता है दोनों मुझे देख के क्या सोच रही हैं? क्या सोच रही है? ये सोच रही हैं कि जानू भाई, मतलब जानू बाबू आज कितने क्यूट लग रहे हैं। नहीं, मैं ये कह रही है मैं शादी करूंगी तो सिर्फ बलवान से करूंगी। मान ही नहीं सकता, कतई भी ना हो सके। दिलबर भाई होगी, दिलबर होगी, दिलबर भाई। ये एक मोहल्ले वाली हरकत बंद कर दो। दिलबर भाई मैं क्या कह रहा था? देख रहे हो भैया बैट बॉल खेल रहे हैं। गिल्ली डंडा क्या है इसे? गिल्ली डंडा ना होता। आ गए तुम लोग? आ गए, और साथ ही साथ आज आपको ये भी बता के रहेंगे कि आपके घर में प्रेम पत्र किसने फेंके हैं। मौत का डर और निरमा सुपर। गल कर ले मैं कुछ गल। मौत का डर और पैसों का लालच इंसान को खींच ही लाता है। तो बताओ कौन है वो, और जीत जाओ इनाम। मग्गू, पैरट, जानू, पिंकी। पिंकी। ये क्या सुन रहे हैं पिंकी? हमको तो पिंकी सुनाई दिया, आपको? हमने भैया का नमक मिर्च और गरम मसाला खाया है। तुम गोली खा। वैसे तुम लोगों पे विश्वास क्यों करूं मैं? हाँ? करना पड़ेगा, कानून में लिखा है ऐसा। करते हैं हम तुम्हें एक्सप्लेन क्यूजमस। पैरट बता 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 पैरट बता। बता पैरट। मग्गू बताएगा। दो बार मग्गू बता देगा खुलासा। बलवान तू बता। दिलबर फटाफट बता। मतलब दिलबर भैया के साथ में जो जानू जी खड़े, जानू जी आप बताओ फटाफट एक्सप्लेनेशन। बताऊंगा, कानून में लिखा है। पिंकी बता। ये तो दूसरी पार्टी है। किसी डिस्को में जाएं, किसी होटल में खाए, कोई मार देना हमें यहाँ। इससे पहले भाग जाए। चलो चलो चलो। रुको। का चिड़िया घर बना रखा तुम लोगों ने? हाँ? बंदूक नहीं, बंदूक नहीं, बंदूक नहीं। पिरट इधर इधर पिरट तू मेरे दो 24 घंटे की मोहलत दे दो दिलबर भाई। 24 घंटे में सबूत के साथ पेश होंगे और हम दिखाएंगे तुम्हें कि किस तरीके से इसी ने प्रेम पत्र फेंका है और कैसे गाड़ी में भी था, हंस रहा था ये। 24 घंटे। भैया लेकिन ये ऑफर इन्हीं के लिए का है
हमको भी 24 घंटे का समय दीजिए, इन चारों को एक्सपोज करके रहेंगे हम। तो दिया, धन्यवाद। समय दिया। चलो चले मितवा। बाय दिलबर भैया। अरे दिलबर ने सबूत के बदले 1 लाख रुपया देने को तो बोल दिया, पर समझ नहीं आ रहा है ये 1 लाख रुपया हम लोग दिलबर से निकालेंगे कैसे। भाई मेरी बात मानो, जानू को तो फंसा, मिलकर हम तीनों 1 लाख रुपए खा लेंगे। भाई बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। सही नहीं, बिल्कुल सही कह रहा है। जानू को फंसाएंगे, दिलबर जानू को पेलेगा और हम लोगों को दे देगा 1 लाख रुपए। 33,000 तुम्हारे हिस्से में, 33,000 इसके हिस्से में और 33,000 हमारे हिस्से में। और बचे जो 1,000 उसका TDS कटवाओगे या GST भरोगे? अरे उसका तो मैं प्रोटीन से पी लेते हैं। भड़का रहे थे हम लोगों को जानू के खिलाफ, पर तुम भूल रहे हो जानू हमारे बचपन का दोस्त है, साथ घूमे हैं, फिरे हैं, नाचे हैं, गाए हैं। ठीक है, हमारी वफादारी है सिर्फ जानू के लिए। पैरट, हम एक ईंट के चारों चट्टे बट्टे हैं। तुम्हें ज्यादा फ्रैंक मान लो, तेरे से अलग से कहनी पड़ेगी। अगर एक फंसा ना तो चारों फंसेंगे। मैं यहाँ पिंकी के खिलाफ सबूत इकट्ठे कर रहा हूँ और तुम मुझे ही फंसाने में लगे हुए हो। सॉरी जानू। पागल, समझा दे भाई, अगली बार से नहीं करेगा। मैं यहाँ प्लानिंग लेकर आया था एक, अब मैं जानता हूँ। अरे भाई जानू, हम लोग सब चुप रहेंगे, सिर्फ तुम बोलोगे। मैंने पिंकी की कॉल डिटेल निकलवाई है। 2-2 घंटे एक ही कन्या से बात करता है वो, पूरी रात भर। सोचो कौन हो सकती है कन्या वो? सिमरन। शाबाश। अब मेरी प्लानिंग ध्यान से सुनना। कल मेट्रो पार्क में शाम को बुलाएंगे सिमरन को, उसके पीछे से बुलाएंगे पिंकी को, उसके पीछे चल के आएगा दिलबर। पर भाई अगर सिमरन ना आई तो? हेलो हेलो, सिमरन। सिमरन कौन? आवाज बदल के बात कर रही है, अपने भाई पे गई है, चालू बननी है। देखो सिमरन, तुम कितनी भी आवाजें बदल के बात कर लो, लेकिन हम महक से पहचान लेते हैं कि तुम कौन हो। अगर तुम्हें पिंकी की सच्चाई जाननी है तो कल शाम को मेट्रो पार्क मिलो और सबूत देख लो। जय हिंद। भाई अगर ये ना आई तो? लड़की को ना शक का एक बीज दे दो, वो उसका पूरे का पूरा पेड़ बना देती है। राइट, बिल्कुल सही। पर मान लो अगर सिमरन आ भी गई तो पिंकी को कैसे लेकर आओगे? पिंकी भाई। भाई मैं क्या कह रहा था, देखो आप भी फंस रहे हैं, हम चारों भी फंस रहे हैं। कल शाम को मेट्रो पार्क में मिलते हैं, बैठ के कॉम्प्रोमाइज करते हैं और किसी तीसरे बंदे को फंसा देते हैं। ठीक है भाई, अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। हमसे चालाकी, हम सारा खेल समझ गए हैं। तुमको तो पकड़ेंगे दिलबर भैया, वो भी सिमरन के साथ। सिमरन, वो जो तुम्हारा फोन खराब हुआ था ना, वो ठीक हो गया है। कल शाम को मेट्रो पार्क से ले लेना, वो लड़का तुमको दे देगा। हाँ ठीक है, मैं ट्यूशन के बाद ले आऊंगी। प्लान बिल्कुल सही जा रहा है तुम्हारा, लेकिन अगर मान लो सिमरन भी आ गई और पिंकी भी आ गया तो दिलबर कैसे आएगा? तुमको क्या लगता है किसी ऐरे गहरे के फोन करने पर दिलबर आ जाएगा? हेलो दिलबर। पाजी तसिकर पाजी, मैं कह रहा था अपना क्या नाम है आपका, जो है पिंकी है ना, उसकी सारी हकीकत हमें पता लग गई है। तो अगर आपने उसको पकड़ना है ना तो कल मेट्रो पार्क में आ जाना शाम को। ओके बाय। भैया, विच बढ़ जा मेरे। भैया कल हम उन लौंडों को आपके सामने एक्सपोज करके रहेंगे। कल शाम को मेट्रो पार्क मिलते हैं। हम पे शक किए थे आप? हम पे? प्लान सक्सेसफुल होता हुआ अब 1 लाख में से 25 मेरे, 25 तेरे, 25 तेरे और फिर से 25 मेरे।
तो इस हिसाब से मेरे कितने हुए? आपके 5 लाख हुए। शाबाश मेरे चूहे, सॉरी मेरे शेर। चलो कल की भी प्लानिंग करनी है। बुलाया तो यहीं था यार, अब तक ना ही सिमरन और ना ही दिलबर। ना पिंकी आया। भाई मुझे तो लग रहा है 1 लाख रुपए भी जाएंगे और दिलबर मारेगा अलग से। अब भाई लौंडे कहाँ रह गए यार, उधर भैया आ रहे होंगे, सिमरन भी आती होगी, कहीं हमरे साथ तो गेम नहीं खेला जा रहा है। नहीं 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 नहीं, आ गई सिमरन, आ गई सिमरन, आ गई। मधु, अरे मधु, ये यहाँ क्या कर रही है? मधु? मधु कौन है? हमको क्या पता बे? ये नया ट्विस्ट। वीडियो तो और लंबी हो जाएगी। हम लोग की तरह बुर्बक थोड़ी है। मधु, तुम यहाँ? तुम दोनों यहाँ? तुम जानते हो इसे? हेलो हेलो। सिमरन। सिमरन कौन? आवाज बदल के बात कर रही है, अपने भाई पे गई है, चालू बननी है। अगर तुम्हें पिंकी की सच्चाई जाननी है तो कल शाम को मेट्रो पार्क मिलो और सबूत देख लो। जय हिंद। हेलो। पिंकी? पिंकी को कॉल मिलाती हूँ। नहीं, अब कल मेट्रो पार्क में ही पता चलेगा इनके बीच का गड़बड़ घोटाला। तुम ही तो मुझे छोड़ के गए थे इस सारी दुनिया में अकेला। पता है पिंकी ने मेरा साथ दिया। अबे ओ अलंकारन, भगवान से तो डर थोड़ा। किडनैप हुआ था, किडनैप मेरा। और सहारा 48 घंटे में कौन सा सहारा चाहिए था तुझे? कब से चल रहा है सब? बस बहुत हुआ, हमारा और मधु का 7 जन्मों का प्यार है। अबे ओ, तेरे 7 जन्मों के प्यार के साथ परसों 7 फेरे थे मेरे, जहाँ से तुमने मुझे किडनैप किया। ज्यादा 7 फेरों के सपने मत देखो, चांद तारे दिखा देंगे। अबे हाथ तो लगा के दिखा। हम तुमको हाथ लगा के अपना हाथ नहीं गंदा करेंगे। तो करना, करता क्यों नहीं? हाथ क्या पाँव भी गंदा कर। करता क्यों नहीं? डरपोक। ये डरपोक नहीं बोलना, डरपोक मत बोलना, नहीं तो बोलो, तुम ही बात कर लो। इधर सुनिए, मधु से पूछते हैं वो किसकी है। मधु, मधु। पिंकी, तुम यहाँ? और ये चारों कौन है? दिलबर भैया। दिल मियां मिठू थे, उमर जी के पिट्ठू थे। मियां जी बच बच के चलना, दुनिया है हर जाए। रात रात का टाइम है तुम्हारे पास, सुबह तक मुझे बता देना कि लेटर किसने फेंका था, समझे? मेरी फैमिली का मजाक उड़ा रखा है तुम लोगों ने। गैर तो गैर, अपनों पर भी विश्वास नहीं रहा मुझे अब। बहुत ही मारा आपने, बहुत ही मारा। यहाँ के चेहरे की देखो हड़बड़, यही ना करिए सारी गड़बड़। विद्या रानी कसम, हम तो बहुत सीधे, बहुत शरीफ हैं। हमें वैसे ही बदनाम कर रखा है, हमें ऐसे नहीं है। भैया हमने आपका नमक और गुटखा दोनों खाया है भैया। चपेट भी ऐड कर ले। एक से क्या होगा, और मारो इसी ने किया। अरे चुप चुप करो। और कैसा बज रहे थे? मेरा पिया घर आया और बदतमीजी की भी हद होती है। सॉरी सर। दिलबर भाई, सिमरन को बुलाओ।
सिमरन को, सिमरन से ही पूछो ना, उसके साथ ऐसी हरकत कौन करता है, कौन ये बदतमीज है। सिमरन को कहाँ बुला रहे भैया? देखिए इसके खोट है इसमें। भैया हमारे कोई खोट, भैया भैया चुप, बिल्कुल चुप, ढोलकी वाले हो। भैया हम तो इसलिए बोल रहे हैं कि जैसे इन्होंने आपके कान भर दिए वैसे सिमरन के भी भर दिए होंगे भैया। पहले तो मैं अपनी बहन को इस लफड़े में घुसाना नहीं चाहता था, पर अब सिमरन भैया आप क्या बात कर रहे हो? अगर ऐसी कोई बात होती तो क्या मैं आपको नहीं बताती? मेरा तो सिंपल है, घर से कॉलेज, कॉलेज से ट्यूशन और ट्यूशन से घर। और मैंने आपको कितनी बार बोला है कि आप सीसीटीवी कैमरा लगवा लो। सामने वाले भाटिया जी ने। अरे हाँ, ये भाटिया के घर भी तो लगा हुआ है सीसीटीवी। अरे भैया कहाँ है अपना समय बर्बाद कर रहे हैं? तेनू की दिक्कत हो गई है? दाल में कुछ काला है। अरे ये लोग आपको पागल बना रहे हैं, हम बता रहे हैं। मैं बता रहा हूँ पूरी दाल काली है। खिलाए कहा तुमको दाल? हाँ खिला दो, साथ में चावल और थोड़े पापड़ भी लिया ना। पूड़ी ले आना 2, और हमारे लिए प्रोटीन वाली लस्सी और हाफ प्लेट दाल और कर लो। और तुमको कुछ? प्यास लग रही है, कैंपा की बोतल ले आना और भैया के लिए बस सर दर्द की दवाई ले आना। टाइम से आ जाए ऑर्डर। बनाओ तुम सबका बटर चिकन। भैया क्या जरूरत है, आपकी तो इतनी चलती है शहर में, आपके लड़के पता लगा लेंगे। चलो हम भाटिया के घर, फैसला उत्थे ही होएगा। भाटिया साहब ये ढंग से रिकॉर्ड तो करता है ना? भाई साहब क्वालिटी की तो आप चिंता ही मत करो, बोलो तो ड्रोन के शॉट भी दिखा दें। है जी है। चलाओ यार चलाओ। बलवान दिलवर भाई हाथ थोड़ा नीचे कर लो, आपने इसकी एक आंख फोड़ रखी है। मुझे तो पहले से इस पे शक था। इसी ने फेंका लेटर। किसी ने फेंका? चिंदी ये कौन सी पुलिस की तैयारी कर रहा है? क्यों रहा है ये तो मधु के घर वाले हैं, मधु के गांव वाले हैं। ये आपके गेट के सामने खड़ा है। पक्का है। बच गया, बच गया, बच गया। कोई करने आई है। प्यारे, प्यारे कौन है? कौन है? लिफ्ट दे होंगे किसी को हम यार। कैब वाला हो तू? लो दूसरी बुकिंग भी आ गई। हम बता रहे, हम सब जा सकते हैं। तुम तू तो कहता था तेरी लाइफ में कोई नहीं है। ये कौन है? दिलबर पाजी जानू सुनो, हम सिर्फ 2 लड़कियों को लिफ्ट दिए यार सड़क पे, और क्या गलत कर दिए? लो हुण तिज्जी भी आ गई। करेक्टरलेस आदमी। इसको हम मतलब मेरे दोरे एक भी ना, तू 3-3 घुमा रहा। ट्विस्ट। हम नहीं थे, हम नहीं थे, हम नहीं थे। इस बार तो पिंकी होगा, पक्की बात है। हाँ पिंकी होगा। बचा यही था। सिमरन कतई मौज चल रही है सिमरन। ओए होए, ओए ओए होए, होए, ओए होए, ओए होए, ओए होए, ओए होए, ओए होए। मेरी गैर मौजूदगी में ये सब होता है सिमरन? बहुत दुख की बात है।
सो अपसेट। अरे इसे आगे टपाओ ना यार, दिलबर भाई काम पे जा रहे हैं। क्यों टपाएं ना, क्यों टपाएं, हम तो देखेंगे। दिलबर साहब ये कहाँ आयल हो रही है? ये मेरे घर की तरफ इशारे किसे कर रहे हो? अरे भाटिया साहब आप भी ना आगे बढ़ाओ, इसको आगे बढ़ाओ। आगे बढ़ाए? क्यों बढ़ाए? मेरा सीसीटीवी है, मेरा टीवी है, हम तो देखेंगे, बिल्कुल देखेंगे। अब भाटिया जी, आपके बालकनी में भी सीसीटीवी लगा है, लगाइए लगाइए। हाँ बालकनी में लगाओ। कनिका? कौन कनिका जी? अरे ये देखो, ही रही कनिका। और क्या हाल है दिलबर जी? देख लो क्या हाल है। तो ये आइस पाइस चल रही है तुम दोनों की? हाँ? भाभी जी को हाय हेलो भी नहीं कर सकते क्या भाटिया साहब? पिंकी, अरे भाटिया साहब आप कहाँ फंसे इनके चक्कर में? हमारे भैया बहुत सीधे हैं। आगे बढ़ाइए आगे बढ़ाइए। यू कौन आया मफलर में? अरे जानू मफलर ने गमछा पहना है। ओ सॉरी पैरट। ये तो दिलबर भाई के घर में ही देख रहा है। दिलबर भाई यही है जो भी है, देखो पीछे भी हाथ डाला, लेटर निकाल। बोतल है। न्यू निंजा टेक्निक, बोतल में लेटर। हो भी सकता है। क्या कर रहा है जानू? ये मुंह से टायर में हवा भर रहा है। नमक भी खाते और पेट्रोल भी पीते, बेशरम। आपकी नहीं, भाटिया जी की मोटरसाइकिल से चुराए थे। गॉड ब्लेस यू। एक मिनट। अगर कोई पकड़ा नहीं गया, इसका मतलब ये लेटर इसने फेंका है। भैया, इसने हमारे बीच में दरार पैदा की थी। तो मधु को भड़ गया, हमारा मतलब सिमरन को काट फेंकेगा? हैं? तुम्हारी इतनी हिम्मत? अरे मिल गया फेंकने वाला। जूम कर। ये तो रजत है, कौन रजत? बबली का क्लासमेट। कौन बबली? दिलबर भैया की बेटी। क्या? तुमने मेरे कार्ड देखा? कैसा लगा तुम्हें? बहुत अच्छा लगा। मेरे पापा ने तो पढ़ते ही सीधा घर पे पार्टी रखी। बहुत सारे लोग आए थे। वाह, तुम्हारे पापा तो बहुत क्यूट है। अब बोलना बे दिलबर, दिलबरा का क्या बोलता था बे? 1 लाख रुपए देगा, किडनैपिंग कराएगा, अखाड़े में पिटवाया, अब बहुत मारा बे। शरीफों को मारता है। तू जानता भी है मैं कौन हूँ? अबे मैं जिस गली में चला जाऊं ना, इतना शरीफ आदमी हूँ, कोई भी लड़की मुझे देखे तो ये कहती है भैया आए, भैया आए, भैया आए, भैया। पापा, आपका फोन। तुम कैसे जानती हो उसे? पापा, यही वो लड़का है जो कॉलेज में मेरा पीछा करता है। क्या? हाँ। पैरट, 2 बार मग्गू। बलवान, कौन बलवान? निकल लो। आँख मारे ओ लड़का, आँख मारे,
जब भी कोई काम करो, जब भी कोई कार्य करो, तो उसे ऐसे करो कि काम को गर्व हो कि तुमने उसे किया है। आज के बाद जो मुसीबत है, जो रुकावट है, वो मत देखना सर, क्योंकि उसके पीछे शानदार जिंदगी झांक रही है यार, शानदार जिंदगी झांक रही है उसके पीछे। मुश्किल है मुझे पता है, कल और भी मुश्किल होगा मुझे ये भी पता है, परसों बहुत शानदार चमकदार होगा यार। ये 2 4 5 दिन का तो खेल है यार।